Hello everyone. Today, the panel discussion is about one of the very important issue with the optional like PSIR, which is quite in trend and quite popular also. If I talk about the recent trend, the syllabus, the prominent books that we are having, the people who have gone through this process and have cleared this exam and are also teaching are also there with us. Begin with, we are having Dr. Uday Bhan sir with us, who is having 20 years plus experience of teaching. Then followed by this, Mr. Amol Srivastava is there, who is into service, IAS, and is 2018 batch. And Mridul Chivare is also there, 2021. He's also an IAS. Anamika ma'am is there, who is taking PSIR classes for English medium students. So welcome you all, and I would like to know one by one, and also among you all together, that as an aspirant which is looking for an optional, maybe from the PSIR background or may not be from PSIR background. So one should take PSIR or not, despite from the same background or not. I would like to have this question from Amol first, that he was from mechanical background and he took PSIR. That what guided him to this PSIR option? Okay, thank you, and a very good evening to all the esteemed panelists. It's a very relevant question, and these days, if you see, more than 50% of the candidates, they choose an optional which is not of their graduation, and same was the case with me. So I have two, three reasons for that. Number one, I had been working in private sector for some time, so I had lost touch of my engineering days. And secondly, I wanted a subject which will help me in clearing the examination, because the final aim of any candidate is to clear, get the marks, and get into a good service. So when I started preparing, so I thought I'll prepare GS first. And during GS, my inclination towards political science, I was able to realize that. And when I went through the syllabus and the previous year question papers, so I realized that yes, this is going to be a good subject, which is I'll be able to score well. And at the same time, it had two, three other advantages, like through political science and international relations, much of the GS portion is covered. So there is a lot of overlap. Secondly, ethics paper GS4 is also greatly benefited with the content of PSIR. And thirdly, since we study so much of the things about current affairs and all the political setup, international setup, it really helps in answering the questions in the current affairs as well as the essay, the quotes, and other things related to the essay. So these were few reasons which I thought that if I take, then my chances of clearing the exam will be really well. No, it is good that I also know that you were into big data science also while working and securing 83rd rank. Also, but like as a student, one is coming to the teacher. So, Udayavan sir, I would like to know that means what are the factors that if a student is asking that what optional one should take, especially PSIR, so what do you suggest? PSIR एक वैकल्पिक विषय के रूप में काफी अच्छा सब्जेक्ट है, चाहे वह कंसेप्ट क्लियरिटी के दृष्टिकोण से हो या इंटरव्यू के दृष्टिकोण से हो या सामान्य अध्ययन के दृष्टिकोण से। विगत कुछ वर्षों से लगातार पीएसआईआर का सिग्निफिकेंस, पीएसआईआर की प्रासंगिकता लगातार बढ़ती जा रही है। पीएसआईआर एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, इस पर स्टडी मटेरियल्स भी इजीली अवेलेबल है, अच्छी बुक्स अवेलेबल है और हमारे वातावरण से संबंधित है। जो हमारा इन्वायरमेंट है, चाहे सोशल इन्वायरमेंट हो, पॉलिटिकल इकोनॉमिकल इन्वायरमेंट है, सबको कहीं ना कहीं प्रभावित करता है। आज जो डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स हैं,
या इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स है, जनरली है या तो इकोनॉमिक से रिलेटेड है या पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। तो इस आधार पर पॉलिटिकल साइंस है इंटरनेशनल रिलेशन एक सब्जेक्ट के रूप में न केवल एक यूपीएससी के विद्यार्थी के लिए बल्कि एक सामान्य व्यक्ति के लिए भी काफी महत्वपूर्ण होता है। पिछले कुछ वर्षों में लगातार इस इंटरव्यू हो या मुख्य परीक्षा हो, दोनों में प्रश्न पूछे गए हैं। अगर एक विद्यार्थी वैकल्पिक विषय के रूप में PSIR लेकर तैयारी करता तो सामान्य अध्ययन में और इंटरव्यू में उसे बहुत बड़ी सहायता मिलती है। उसको अलग से अंतर्राष्ट्रीय संबंध नहीं पढ़ना पड़ता, न अलग से भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था पढ़नी पड़ती, न अलग से कुछ पॉलिटिकल इश्यूज पढ़ने पड़ते हैं, जैसे चाहे हम चुनाव सुधार का मुद्दा या कोलिजियम सिस्टम की बात करें या यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करें, यहाँ तक कि PSIR हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के एस्पेक्ट्स को भी पूरा करता है, जो सामान्य अध्ययन तृतीय प्रश्न पत्र का एक महत्वपूर्ण खंड है। तो हम अभ्यर्थियों से इतना अवश्य कहना चाहते हैं कि PSIR आपकी सफलता में एक मील का पत्थर सिद्ध हो सकता है, चाहे वह आर्ट स्ट्रीम के अभ्यर्थी हो या साइंस के हो या बीकॉम कॉमर्स स्ट्रीम के हो, सबके लिए PSIR एक अंकदायी और आसानी से समझ में आने वाला विषय वस्तु। नहीं, ये तो सर आपने बहुत अच्छी बात कही कि इसके काफी जो पोर्शंस हैं PSIR के, IR के रूप में इंटरनल सिक्योरिटी के, कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में ओवरलैप करते हैं। स्मार्ट स्टूडेंट को थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट और जितना उसे पढ़ना है उसका काफी PSIR के थ्रू कॉन्ट्रीब्यूशन GS में मिल जाता है। मैं अमोल के पास आना चाहूंगा, आपने PSIR ऑप्शनल क्यों चूज किया? आवाज नहीं आ रही सर, लास्ट सेंटेंस आपने क्या बोला? सर मैंने पूरा रिप्लाई इसी का ही तो दिया था पिछले आंसर में, तो आई थिंक ये आप एडिट कर लिए यस हैं। यस, सॉरी टू से दैट, मैं मृदुल जी के पास आना चाहूंगा कि हाँ आपने मृदुल के पास PSIR आना ऑप्शनल क्यों लिया? सर। एक्चुअली सर कोई भी ऑप्शन लेते वक्त तो मुझे लगता है कि किसी एस्पिरेंट को एक इन्फॉर्म चॉइस रखनी चाहिए कि ऑप्शनल क्यों लिया जाए, क्योंकि ऑप्शन सर मेक और ब्रेक का गेम होता है यूपीएससी एग्जामिनेशन में। तो जैसे अमोल सर ने और उदयपान सर ने अभी बोला है कि एक इसका जो ओवरलैप है वो काफ़ी सिग्निफिकेंट है जीएस के साथ। सर फॉर एग्जांपल अगर हम GS 1 की बात करें तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री सर, वर्ल्ड हिस्ट्री एंड सम पार्ट ऑफ इंडियन सोसाइटी ऑलमोस्ट कवर होता है अब PSIR पेपर से। एंड सर GS 2 ऑलमोस्ट 80% ओवरलैप होता है। एंड सर GS 3 में सर सर ने बताया इंटरनल सिक्योरिटी। एंड सर GS 4 में जो थिंकर्स वाला पार्ट है वो एक काफ़ी ऑलमोस्ट हद तक कवर हो जाता है। एंड सर जो ट्रेंड हम देख रहे हैं पिछले विगत 5-6 वर्षों में जो ऐसे आ रहा है वो सर ऑलमोस्ट एक फिलोसफिकल जो ट्रेंड बढ़ रहा है यूपीएससी एग्जामिनेशन में ऐसे के लिए सर, वो ऑलमोस्ट जो पॉलिटिकल थ्योरीज हम पढ़ते हैं, स्कॉलर्स पढ़ते हैं, थिंकर्स पढ़ते हैं, सर उनसे काफ़ी हेल्प मिलती है। जैसे सर मुझे एग्जाम्पल याद है कि जो मेरे ऐसे में एक क्वेश्चन था कि उससे सर डायरेक्टली स्टोरी लिंक हो रही थी ओपनहाइमर की, नाउ आई एम बिकम डेथ द डिस्ट्रॉयर ऑफ द वर्ल्ड। तो सर अगर एक ऐसे में भी सर ऐसे 250 मार्क्स का एग्जाम है जैसे हम लोग सबको पता है, सर आई थिंक PSIR का ओवरलैप काफ़ी है। एंड सर सेकेंडली एक कारण क्यों है कि PSIR लोग क्यों ले रहे हैं आजकल, एस्पिरेंट क्यों ले रहे हैं, क्योंकि कोई भी इंसान जो तैयारी करता है सिविल सेवा परीक्षा की वो स्टार्ट करता है जनरली पॉलिटी से। इंडियन पॉलिटी लक्ष्मीकांत की बाइबल मानी जाती है इंडियन पॉलिटी के लिए। तो सर सर पॉलिटी क्या है, काफ़ी एक आम जन की वो होती है कि रोज लोग पढ़ते हैं अखबारों में कि प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, सर पॉलिटी एक इजीली समझ में आती है किसी एस्पिरेंट को। इस कारण से PSIR लोग काफी ले रहे हैं अभी विगत 5-6 वर्षों में। सर इसका थर्ड रीजन मेजरली ये भी है कि सर और ऑप्शनल में देखा जाए तो सर PSIR में क्या है कि 270-280 मार्क्स लाना एक काफी एक सिंपल मान लीजिए या फिर एक रीजनेबल हो चुका है एज कम्पेयर टू अदर ऑप्शनल। लाइक अगर हम साइंस बैकग्राउंड में जाएं तो सर उसमें काफी एक्सट्रीम में नंबर आ रहे हैं। तो आई थिंक PSIR ऐसा सब्जेक्ट है जो सिर्फ ओवरलैपिंग ही नहीं बाकी एक मॉडरेट में नंबर ही अच्छे ला सकता है अगर आप प्रॉपर मेहनत कर रहे हैं तो। तो ये तो बहुत अच्छी बात है एंड मुझे याद आ रहा है कि मधुर को गाइड करते वक्त ये मेरे को पता चला कि ही इज वन ऑफ दी वेरी यंग ऑफिसर जिसने 21 ईयर की एज में एग्जाम को क्लियर किया, और जब एग्जाम दे रहे थे ये मेंस का, देन यू हैड सम प्रॉब्लम इन दी स्टमक एंड उस डिफिकल्टी को फेस करते हुए भी, दैट इज अ गुड पार्ट ऑफ थिंग। नाउ
आई ऑल्सो नो दैट यूपीएससी आज की डेट में काफी सारे रिकमेंडेशन को कंसिडर करने की कोशिश में है, या सब प्रेशर भी हो सकता है, इतने सारे लोग एग्जाम देते हैं, इवन ऑप्शनल को हटाने की भी बात हो सकती है, लेकिन कई सालों से ये चलता हुआ आ रहा है, बट मे बी इट विल नॉट बी डन वेरी सून। नाउ विद दिस आई वुड लाइक टू कम टू अनामिका मैम फॉर दी इम्पॉर्टेंट बुक सोर्सेस, दैट व्हाट आर दी इम्पॉर्टेंट बुक्स, एकेडमिक बुक सोर्सेज दैट आर टू बी रेफर्ड बाय अ न्यू स्टूडेंट टू विद इन और कम टाइम, काफी जो सिलेबस है PSIR का उसको कवर कर। थैंक यू सर फॉर दिस क्वेश्चन। सबसे पहले तो PSIR के लिए प्रिपेयर करते वक्त, व्हाइल समबडी इज बिगिनिंग टू प्रिपेयर फॉर एनी ऑप्शनल नॉट जस्ट PSIR, सबसे पहले PSIR का सिलेबस एंड उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, वो एक बेस्ट गाइडिंग लाइट है। इसके बाद आप कोई भी बुक पिक करते हैं, वो ही आपका गाइडिंग सोर्स रहेगा कि आपको कौन सी बुक में से कौन सा पोर्शन जो है वो कवर करना है, क्योंकि इसके बाद मैं कुछ बुक्स के नेम्स लूंगी जिनमें कि कुछ पर्टिकुलर पोर्शंस ही रेलेवेंट हैं। कोई भी बुक अपने आप में पूरी तरीके से पढ़ने के लिए यूपीएससी सीएससी के लिए PSIR के लिए क्यूरेट नहीं की गई है। अपने अपने सब्जेक्ट्स में लोगों ने, राइटर्स ने बुक्स लिखी हैं, बहुत से कोर्सेज हैं जैसे इग्नू का, मास्टर्स का कोर्स, जिसकी बुक्स, जिसका स्टडी मटेरियल रेलेवेंट हो सकता है PSIR के पर्सपेक्टिव से, बट अगेन सिलेक्टिव स्टडी इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो एस्पिरेंट न्यू हो या पुराना हो, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट सबके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो सिलेक्टिव पोर्शंस जो हैं वो पढ़े जाने चाहिए। यहाँ पे अगर फर्स्ट पेपर के फर्स्ट पार्ट यानी कि पेपर 1 पार्ट 1 की बात करें, तो NCERT से हम ऑल्दो स्टार्ट करने के लिए बोलते हैं, बट पेपर 1 पार्ट 1 वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट और इंडियन पॉलिटिकल थॉट और पॉलिटिकल थियोरी के बारे में बात करता है। तो जब आप सिलेबस देखते हैं तो सबसे पहले जो आपको लगेगा कि ये पोर्शन बहुत नया हुआ मेरे लिए, जो स्पेशली पॉलिटिकल साइंस बैकग्राउंड से नहीं आते हैं उन स्टूडेंट्स को, सबसे ज्यादा इर्क यही पोर्शन करता है पेपर 1 पार्ट 1। तो यहाँ पे इग्नू का स्टडी मटेरियल जो कि बहुत सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में, क्योंकि वो मोस्टली सेल्फ स्टडी वाले बच्चों के लिए लिखा गया होता है, तो बहुत ही सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में उसको प्रेजेंट किया होता है, तो वहां से इग्नू के स्टडी मटेरियल से कुछ बुक्स जो है एमए की वो पिक की जा सॉरी सकती कट यू इन बिटवीन, आई जस्ट वांट टू नो दैट आपने जैसे एनसीईआरटी बोला, एनसीईआरटी तो क्लास 6 से 12 तक है, किस पर्टिकुलर क्लास वी हैव टू रेफर, एंड इफ आई मे आस्क दैट कितने चैप्टर्स पेपर 1 में उनके ए और बी पोर्शन में होते हैं, कितने चैप्टर्स पेपर 2 में होते हैं, ये आप थोड़ा सा ऐसे बता पाएंगे? और पर्टिकुलरली एमए प्रोग्राम में भी कई सारी बुक्स होती हैं पहले साल के और दूसरे साल के, लेकिन जो बहुत बड़ा कोर्स अपने आप में बन जाता है, इम्पॉर्टेंटली क्या हमें पढ़ने की जरूरत है उनमें से, यदि उसको आप बता पाएंगे तो बहुत अच्छा हो। सर, वही बात है कि आपने मुझसे क्वेश्चन करते वक्त बोला कि जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, जो फ्रेशर्स हैं, जब वो बिगिन करते हैं अपनी प्रेपरेशन, तो सबसे पहले उनके दिमाग में रहता है कि NCERTs, क्योंकि ये वाइडली एक्सेप्टेड है कि NCERT हर चीज का बेस होती है, बट ये पोर्शन जो है पेपर का, जब हम, मैंने बोला कि सिलेबस स्टार्ट करना पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो पहला जो पोर्शन निकल के आता है वो है पेपर 1 पार्ट 1 का, जो कि एक थोड़ा सा हेजिटेशन स्टूडेंट्स के मन में लेके आता है कि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट पोर्शन पूरे PSIR के सिलेबस में से निकल के आता है, जो किसी भी GS के साथ, GS 4 के अलावा स्कॉलर्स के केस में उतना ज्यादा ओवरलैप करता है, उन्हें पहले दिखाई नहीं दे रहा होता। हालांकि ये हेल्प करता है ऐसे पेपर में, GS पेपर, एथिक्स के पेपर 4 में, बट ये वाला पोर्शन जो है वो हम NCERT से बहुत ज्यादा कवर नहीं कर पाते हैं पेपर 1 पार्ट 1 का, विच इज वाई कुछ यू नो स्पेशल बुक्स जैसे कि इग्नू की बुक्स, जो कि बेसिकली बच्चों को शुरू से समझाने के लिए लिखी गई होती है, सेल्फ स्टडी वाले बच्चों के लिए लिखी गई होती है, इस तरीके की बुक्स। फिर उसके बाद कुछ एडवांस बुक्स जैसे कि ओपी गाबा पेपर 1 पार्ट 1 के लिए रेफर की जा सकती है। एंड इसके अलावा कुछ बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं अलग अलग चीजों में, अगर वो अपना बेसिक पोर्शन कवर कर चुके हैं तो यूट्यूब पे वो जस्टिस सीरीज है प्रोफेसर माइकल सैंजल की, वो फॉलो कर सकते हैं, और इस तरीके की इंटरेस्टिंग चीजों के थ्रू भी लर्न कर सकते हैं कॉन्सेप्ट्स को पेपर 1 पार्ट 1।
I would like to come back to you for the other sources, but for the sources, I would request Amol ji ki ispe thoda sa aur add on karne ki koshish karein, kyunki from my side I am just zero in it. आई थिंक अनामिका मैम ने काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया है एंड काफी हैक्स भी उन्होंने बताए हैं. तो आई जस्ट वॉन्ट टू टेल फ्रॉम माई एक्सपीरियंस इन द एग्जामिनेशन. तो मैं यहाँ पे ये बताना चाहूंगा कि जो एस्पिरेंट्स होते हैं कई बार कुछ गलतियां करते हैं एंड दैट वो गलतियां शायद जो जिन्होंने PSIR में ग्रेजुएशन किया है और जो मेरी तरह या किसी और ग्रेजुएशन सब्जेक्ट से आए हैं दोनों वो गलतियां कर सकते हैं. तो पहले जिन्होंने ग्रेजुएशन PSIR में किया है उनके साथ ये गलती हो सकती है कि वो जो उन्होंने 3 साल में पढ़ाई करी है वो उसको एक बहुत बड़ा एंकर मान के चलते हैं कि जो हमें कॉलेज में पढ़ाया गया है जो हमारे टीचर्स ने पढ़ाया गया है वही सही है और वही UPSC भी में भी लिखा जाएगा. बट ये एक बहुत नैरो माइंडेड अप्रोच हुई क्योंकि यूपीएससी का जो गोल है वो आपको डिग्री देना नहीं है, आपको ऑफिसर बनाना है. तो उसमें जो आंसर्स लिखे जाते हैं वो थोड़ा कॉलेज से अलग लिखे जाते हैं, नंबर वन. नंबर टू, कॉलेज में एक फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली एक ये मानसिकता है कि एग्जाम से एक हफ्ता पहले पढ़ेंगे तो काम चल जाएगा या जो टीचर ने बताया उतना लिख के आ गए तो काम चल जाएगा, नहीं तो जितने ज्यादा आप पेजेस लिखेंगे उतने मार्क्स मिलेंगे. एक ये प्रचलन है हमारे कॉलेजेस में जो कि यूपीएससी बिल्कुल इसका ऑपोजिट है. उसमें आपको कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा बात कहनी होती है और आपके पास स्पेस भी लिमिटेड होता है. तो ये गलती है जो ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स करते हैं. जो नॉन ग्रेजुएशन जो किसी दूसरे ग्रेजुएशन से आ रहे हैं वो क्या होता है क्योंकि उन्हें डर होता है कि हम एक नया सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं तो वो जैसे मैम ने बताया वो बहुत फोकस करेंगे कि मैं ओपी गौबा पूरी पढ़ लूँ, मैं जितनी ये कोई एंड्रयू हेवुड है उसको मैं पूरा कवर टू कवर पढ़ लूँ. बट उसकी जरूरत ही नहीं है. हमें ये देखना बहुत जरूरी है कि एग्जाम में क्या इम्पोर्टेंट है. तो ये एक माइंडसेट लेके हमें चलना चाहिए. अब हम बात करें कि सोर्सेस को यूज कैसे करना है. तो जैसा मैम ने बताया कि आप एक स्टेज वाइज पढ़िए. सबसे पहले आप NCERT पढ़िए. NCERT एनीवेज हमें GS के लिए पढ़नी ही होगी उन टॉपिक्स की. देन वी शुड कम टू द इग्नू मटेरियल. जैसे जो इग्नू सेल्फ स्टडी के लिए बना होता है तो आपको एक बहुत बेसिक फ्रेमवर्क में पूरा सब्जेक्ट समझ में आ जाता है कि व्हाट इज पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस ऑल अबाउट. एंड इग्नू का मटेरियल यू कैन फिनिश इन जस्ट 15 to 20 days. फिर उसके बाद हमें देखना होता है कि इसमें से कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं वो यूपीएससी के लिए इम्पोर्टेंट हैं. फिर उन टॉपिक्स में एक सिलेक्टिव स्टडी की जा सकती है जो किसी भी माध्यम से आप कर सकते हैं. कोई जरूरी नहीं है कि आपको उसके लिए बुक पढ़ना है. जैसे जब मुझे समझ में आया कि हाँ कुछ टॉपिक्स जैसे कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स या क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स तो उसके उस पर बहुत सारे बड़े बड़े ऑथर्स ने पूरी बुक्स लिख रखी हैं बट एग्जाम में मुझे 200 to 250 words का ही आंसर लिखना है. तो मैंने गूगल करके एक ब्लॉग से उन्हीं ऑथर का एक सिनॉप्सिस ले लिया कि क्या लिखा है उस बुक में एंड उसके हिसाब से मैंने अपने नोट्स बना लिए और जब क्वेश्चन एग्जाम में आया तो उतना ही 250 words के अंदर काम भी आ गया. तो दिस स्मार्ट वे ऑफ वर्किंग विल बी मोर फ्रूटफुल फॉर एनी एस्पिरेंट बिकॉज जो चीज कॉलेज में 3 या 4 साल में पढ़ी जाती है आप उसको 3 घंटे के पेपर में कैसे कंप्रेस करना है या 3 महीने की पढ़ाई में कैसे कंप्रेस करना है बिना इन सब हैक्स के वो नहीं हो पाएगा. वेरी वेल सेट. और कहते भी हैं कि आग का दरिया है और डूब के जाना है और लाइफ और पाई वाली जो जिंदगी है वो जीनी पड़ती है कि स्मार्ट स्टूडेंट को. आई विल रिक्वेस्ट मृदुल जी की इसमें कुछ ऐड हो सकता है अपार्ट फ्रॉम व्हाट अनामिका मैम एंड अमोल जी हैज सेड. सर आई फील फॉर द पेपर वन पार्ट द सोर्सेज आर सफिशिएंटली डिस्कस्ड एंड सर जो अमोल सर ने भी बात बोली है तो उसमें सर मैं पॉइंट एड ऑन करना चाहता हूँ कि सर एक है अकेडमिक्स एंड दिस इज कॉम्पिटिशन. अकेडमिक्स इज कम्प्लीटली डिफरेंट फ्रॉम कॉम्पिटिशन. जो सर ने बोला कि यहाँ सर वहाँ क्या होता है कि कुछ भी पूछा है आपको तो 5 या 6 पेज पढ़ने होते हैं एग्जाम में. मैंने भी कॉलेज का एग्जाम दिया है सर सेम ही होता है. बट सर इन UPSC यू हैव टू राइट वेरी क्रिस्प एंड क्लियर के पूरा हिटिंग द बुल्स आई. सर फॉर दैट आई फील इंस्टेड ऑफ रेफरिंग द बुक फ्रॉम कवर टू कवर सर मेरा एक ही पेनिश था सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी में. सर जो सिलेबस में मेंशन है सपोज सर सिलेबस में मेंशन है पावर एक कॉन्सेप्ट ऑफ पावर तो सर वी शुड हैव द 4-5 पेज नोट्स ऑफ पावर ओनली. दैट मीन्स 5 पेज में नोट्स बनाएंगे पावर के उसी को पावर रिवाइज करेंगे उसी को एग्जाम में रेप्लीकेट करेंगे. सर इंस्टेड ऑफ रीडिंग द एंटायर मटेरियल ऑन 70-80 पेज ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ पावर ओनली दैट विल नॉट मेक सेंस इन द एग्जामिनेशन. सर आई फील फॉर एवरी टॉपिक मेंशन इन द सिलेबस लाइक प्लेटो एरिस्टोटल वी शुड हैव द 4-5 पेजेस नोट्स ऑन एवरी टॉपिक इन द सिलेबस.
बिकॉज सर यूपीएससी आई फील स्पेशली इन द ऑप्शनल सब्जेक्ट ऑलमोस्ट द क्वेश्चन आर रिपीटेड. दैट मीन्स इफ नॉट इन द सब्सिक्वेंट ईयर्स द 10 ईयर्स बैक क्वेश्चन विल बी आज नेक्स्ट ईयर. सर आई फील दैट फॉर द एवरेज पॉइंट इन द सिलेबस वी शुड हैव 4-5 पेजेस नोट्स इन द डेट पार्ट एंड वी शुड रिवाइज देम अगेन एंड अगेन. सो दैट दिस इज माई ओपिनियन ऑन दिस पेपर वन पार्ट ए. That's a really good point. Now, मैं अनामिका मैम के पास वापस आऊंगा. That the valid book sources that you were talking about, if some of the books are available with you, or you can tell pinpointedly other books also in addition to what you have, it will also be good if you may. Sir, specifically paper one part A के लिए इग्नू की study material में से सबसे पहले मास्टर्स का फर्स्ट ईयर रहता है जिसमें एमपीएस 001 पॉलिटिकल थ्योरी रहती है. दो बुक्स का सेट रहता है एंड अगर दोनों बुक्स ऐसे हार्ड कॉपी में नहीं तो सॉफ्ट कॉपी में बहुत इजीली डाउनलोडेबल है, इंटरनेट पे ओपनली अवेलेबल है. एंड इसके अलावा सेकेंड ईयर में एमपीएस ई 003 वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट एंड एमपीएस ई 004 सोशल एंड पॉलिटिकल थॉट इन मॉडर्न इंडिया, ये तीन बुक्स रहती हैं इग्नू की. इसके अलावा ये मेरा एक बेसिक सजेशन रहता है कि क्योंकि ये सेल्फ स्टडी के लिए लिखी गई हैं एंड एनसीईआरटीज में आपको इतना डायरेक्टली ये मटेरियल, ये रिक्वायर्ड कंटेंट नहीं मिलेगा वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, इंडियन पॉलिटिकल थॉट को पढ़ने के लिए, पॉलिटिकल थियोरी को पढ़ने के लिए, तो इग्नू एक अच्छा सोर्स हो सकता है यहाँ पे एंड ऑथेंटिक भी है अपने आप में. एंड ओपी गाबा एक जो लोग वेल स्टैंडर्ड बुक है तो वेल एक्सेप्टेड है बट वो एक एडवांस लेवल की बुक है. जरूरी नहीं है कि आप उसे रेफर करें ही, जस्ट इन केस आपको कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स के लिए अपने सिलेबस से गाइडेंस लेते हुए उसे रेफर करना हो तो बिल्कुल की जा सकती है. यहाँ पे हम कुछ क्रिएटिवली सीखने की कोशिश कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ऑलरेडी एक सोर्स कोड किया था, यूट्यूब पे सीरीज है वेल नोन प्रोफेसर की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के. एंड इसके अलावा नॉट जस्ट ओपी गाबा, बहुत सारी और भी बुक्स हैं जैसे कि हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थॉट है, वहां पे प्लेटो से लेके मार्क्स तक सब स्कॉलर्स के बारे में सुब्रत मुखर्जी एंड सुशीला रामास्वामी ने डिस्कस किया है. बट अगेन ये सारी बुक्स जिनके भी मैं नेम्स लेती जाऊंगी उनकी बहुत सिलेक्टिव रीडिंग और टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी हो जाता है. सर आप म्यूटेड हैं. सॉरी, ये तो बहुत अच्छी वैलिड इंफॉर्मेशन है फॉर द एस्पिरेंट्स हु आर गिविंग एग्जाम बीएसआईआर इंग्लिश मीडियम. आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट उदयवान सर दैट हिंदी मीडियम के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए कुछ एक्स्ट्रा बुक्स आप इन अ नट सेल बताना चाहें तो भी बेनिफिशियल होगा. देखिए बीएसआईआर के स्टूडेंट जो हिंदी माध्यम के होते हैं उनके लिए अक्सर मैं जब उनसे मेरी बातचीत होती है तो उनको प्रॉब्लम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को लेकर होती है कि उनके अक्सर वो प्रश्न पूछते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध को लेकर किस किताब को हम पढ़ें. फ्यूरी से रिलेटेड में वो कंफर्टेबल मुझे नजर आते हैं लेकिन जब अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो या पोलिटिकल इशू जो चाहे वह डोमेस्टिक हो या इंटरनेशनल वहां पर उनके सामने समस्या आती है. तो आईआर के लिए मैं उनसे कहना चाहता हूं कि पूरे आईआर को 5 भागों में बांट करके उन्हें पढ़ना चाहिए. पहला पार्ट उन्हें आईआर और विदेशी नीति का बेसिक के बारे में उन्हें जानना जरूरी है. इसके साथ उन्हें भारत की विदेश नीति के बारे में काफी डीप में पढ़ना चाहिए. डीप में पढ़ने के बाद फिर उनको स्मार्ट स्टडी के तरफ जाना चाहिए. अभी यूपीएससी का एक मॉक इंटरव्यू हम ले रहे थे उसमें पीएसआईआर के ही एक स्टूडेंट थे उनसे मैंने पूछा कि कंटिन्यूअसली भारत की विदेश नीति का लगातार डिहाइफनेशन होता जा रहा है इसका मीनिंग क्या. इस पर काफी लोगों ने सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं दिया. मैं 4 या 5 स्टूडेंट से मैंने पीएसआईआर को लेकर के क्वेश्चन इस पॉइंट को पूछा इसका वो आंसर नहीं दे पाए. या इस तरह से भारत की विदेश नीति में जो रीजनल अप्रोच अपनाए जा रहे हैं चाहे कनेक्ट सेंट्रल एशिया पॉलिसी की बात हो रही है या अफ्रीका की बात हो रही है या एक साथ इजराइल और
अरब देशों के साथ अपने संबंधों को बेहतर बनाने की बात हो रही है, इस पर उनको परफेक्ट में, तो इसलिए हम कहते हैं पहला पॉइंट आईआर का बेसिक उनको तैयार करना चाहिए, बेसिक के साथ साथ विदेश नीति। भारत की विदेश नीति की बात करते हैं तो पंडित नेहरू से लेकर के आज मोदी काल में जो विदेश नीति है इसके बारे में आप कुछ कह रहे हैं सर, आवाज नहीं आ रही। हाँ, मैं आपसे डायरेक्ट किताब के ऊपर आने के लिए रिक्वेस्ट करूंगा सर, क्योंकि कंटेंट के बारे में हम लोग अलग से एक वीडियो बनाएंगे। तो जो आईआर की बुक है, स्पेशली हिंदी माध्यम के लिए, कुछ तो ऐसी बुक हो जिसको बच्चे पढ़ के काफी इजीली समझ भी जाएं और उनके मार्क्स भी पूरे आएं, ऐसी कोई बुक किताब देखिए हमारे। मैं ईमानदारी से कहूं तो हिंदी माध्यम के लिए मार्केट में आईआर की बुक बहुत ही कम। जनरली बच्चे पुष्पेश पंत की फॉलो करते हैं, लेकिन पुष्पेश पंत की जो नई बुक आई है मुश्किल से 100 सवा 100 पेज की है, उसमें पूरा कवर नहीं करता। तपन विश्वास की बुक बच्चे पढ़ते हैं, जो तपन विश्वास की भाषा थोड़ी कठिन है, शैली कठिन है, जिसके कारण नहीं पढ़ पाते। जौहरी की भी बुक एक है अंतरराष्ट्रीय संबंधों पर, लेकिन वह यूपीएससी अप्रोच से नहीं लिखी गई है, एकेडमिक पर्पस से। तो यूपीएससी के छात्रों की समस्या को देखते हुए मैंने भी एक पुस्तक लिखा जो मैग्राही पब्लिकेशन से प्रकाशित हुई है दिसंबर में, अंतरराष्ट्रीय संबंध विविध आयाम एवं चुनौतियां। यह बुक यूपीएससी की जो रिक्वायरमेंट है पीएसआईआर को लेकर, चाहे वह ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में, जीएस सब्जेक्ट के रूप में, उन सबको इस पर पर्याप्त कवर करती है। और इसकी भाषा शैली भी हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए काफी आसानी से समझ में आने वाली है। तो नहीं, वहाँ जहां पे एक तक भूमिका है एक टीचर की जो होती है, मैं समझ सकता हूँ सर। एक जो टीचर जो ऑथर होता है वो बड़ा डिफरेंट तरीके से बुक के जो कंटेंट को तैयार करता है, और मुझे लगता है कि काफी यूजर फ्रेंडली कंटेंट होगा जिसको बहुत विद एन ईज समझा जा सकता है। थैंक्स सर फॉर दिस बुक, बट अपार्ट फ्रॉम दिस फॉर दी अदर जनरल सोर्सेस, स्कॉलर्स होते हैं उनमें से 75 to 80% इथिक्स में कोइंसाइड करते हैं। आईआर का सबने मुझे बताया, अपार्ट फ्रॉम दिस द कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट एंड अदर एस्पेक्ट्स, यदि मैं इनके बारे में यदि दोनों को इकट्ठा करके पढ़ने की यदि बात करूं, तो मैं मृदुल से रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ एक बुक्स के बारे में हमें बताएं। सर वी आर टॉकिंग अबाउट पेपर वन पार्ट बी, दैट इज आईजीपी पार्ट। सर आई फील फॉर द आईजीपी पार्ट जो बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन है जो सब एस्पिरेंट पढ़ते ही है सर, वो बिल्डिंग ब्लॉक होगा किसी एस्पिरेंट का आईपीएस आईआर पेपर वन पार्ट बी के लिए। सर अपार्ट फ्रॉम दैट व्हाट आई यूज्ड टू डू इज दैट सपोज सर देयर इज वन बुक कॉल्ड एज द प्रताप भानुमेहता बुक, ऑक्सफोर्ड हैंडबुक ऑन इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, दैट इज द ग्रीन कलर बुक बाय प्रताप भानुमेहता। That can be referred very selectively for the concepts like role of caste in Indian politics, role of religion in Indian politics, role of ethnicity in Indian politics. And sir, it also covers the concepts like political economy, political socialism. So sir, I feel that for the paper one part B, apart from the basic constitutional framework, an aspirant can refer selectively to the Pratap Bhanu Mehta's book by Oxford Public, published by the Oxford Publication. And sir, apart from that, what we have to do in the paper one part B? Suppose, sir, there is a role of caste in Indian politics. This is related in paper one part B syllabus. So, sir, apart from these basic static notes, हमें क्या करना चाहिए सर? जैसे सपोज कोई हिंदू में आर्टिकल आया लाइक सुहास पालसेकर जी द्वारा या फिर योगेंद्र यादव द्वारा, सतीश देश पांडे द्वारा, सर ये क्या है प्रोमिनेंट स्कॉलर्स हैं इंडियन इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स के, सोशियोलॉजिकल स्कॉलर्स हैं इंडिया में। सर व्हाट वी आई यूज टू डू इज दैट कि जो मेरे नोट्स हैं उसमें आई यूज टू ऐड द पॉइंट्स लाइक योगेंद्र यादव इन हिज आर्टिकल दिस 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 शेयर व्हाट इज रोल ऑफ इंडियन कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स। लाइक सर एट माय ट्यूटोरियल ड्यूरिंग माय मेंस एग्जामिनेशन देयर वाज इलेक्शन इन दिल्ली असेंबली इलेक्शन, तो सर देयर वाज ओपिनियन बाय द सतीश देश पांडे ऑन द डिक्रीजिंग रोल ऑफ कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स। एंड सर देयर इज कॉल्ड समथिंग कॉल्ड एज क्रिस्टोफी जेफरलेट हु राइट्स इन इंडियन एक्सप्रेस। तो सर अपार्ट फ्रॉम दिस बेसिक टेक्स्ट बुक वी हैव टू कंटिन्यूअसली रेफर टू द आर्टिकल्स रेफर रिटन बाय द वेरियस स्कॉलर इन दिस रिगार्ड, अपार्ट फ्रॉम द टेक्स्ट बुक लाइक लक्ष्मीकांत और बेसिक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रताप भानु मेहता बुक, वी हैव टू रेफर द नोट द आर्टिकल्स रिटन बाय द स्कॉलर्स।
No, that's a really good thing. But as a teacher, what I feel, there is no standard book. There are prominent books that people read. Only standard book that especially UPSC, I think there is some noise. So there is UPSC previous year questions, and out of that stuff, which is used to write the answers for those questions. If we segregate them scholar-wise, then portion-wise, and then we just put them as the paragraphic approach, organically linked and arranged in a sequential way. And then we are making our own book or especially own notes so that we can refer them, revise them again before going to the examination hall. This is the only approach. Because every book takes not less than 1.5 week or 2 months. So this is the shortest way, what I feel. As a teacher, what I said, यही सबसे बड़ी अप्रोच होती है और यूपीएससी इनोवेटिव है और काफी न्यूज़पेपर से ही निकलता है, स्पेशली बीएससी जहाँ पे आईआर के क्वेश्चंस है। जॉइंटली एक क्वेश्चन मेरा अमोल से एंड मृदुल से होगा, क्योंकि अभी आप लोगों ने रिसेंट में इस एग्जाम को क्रैक किया है। तो सिलेबस में नहीं है पीएसआईआर के, और अनप्रिडिक्टेबली यूपीएससी ने कुछ चीजें ऐसी पूछी जो शायद स्टूडेंट्स को भी थोड़ा सा परेशान की, और शायद आंसर लिखने में यूपीएससी हमेशा चाहता है कि उसकी डेकोरम बनी रहे, एक इनोवेटिव रेस्पॉन्स किसी कैंडिडेट से निकल के आए। तो आप बता पाए तो बहुत अच्छा इस बारे में, एनी अनप्रेडिक्टेबल कंटेंट। सबसे पहले मैं दिग्विजय सर से बोलूंगा म्यूट कर लें, बहुत नॉइज आ रहा है वहां से, तो डिस्टरबेंस हो रही है। जी तो सर, आपने एग्जाम की बात करी है तो इसमें दो एस्पेक्ट हैं। इसमें मैं एज एन एस्पिरेंट बताता हूँ कि जब यूपीएससी कोई भी चीज सिलेबस से बाहर पूछता है, चाहे अब ये जीएस में भी हो सकता है, ये ऑप्शन में भी हो सकता है, तो वहां पे एक एस्पिरेंट माइंड से आपको ये समझना होता है, अपनी प्रिपरेशन पे भरोसा रखना होता है कि अगर ये मुझे नहीं आता है तो ये किसी और को भी नहीं आता होगा। तो ये मेरे साथ मेरे मेंस एग्जाम में भी हुआ है कि मेंस में दो क्वेश्चन आए थे ऐसे जो मुझे समझ में आ गया था कि किसी को भी नहीं आता है, क्योंकि मुझे अपनी प्रिपरेशन पे इतना विश्वास था। तो एक ये एडवांटेज आता है कि अब सिर्फ 18 क्वेश्चन ही लिखने हैं। तो दिस इज नंबर वन, दिस इज अ प्योरली एग्जामिनेशन है, इससे मैं एकेडमिक्स की बात नहीं करूंगा। सेकेंडली, जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिस जो सिलेबस से बाहर होते हैं, तो जिसने भी एक एवरेज आंसर लिखा है उसको स्कोर एक्स्ट्रा मिल जाता है। तो अगर कोई ये बिल्कुल छोड़ देगा कि हाँ ये तो किसी को नहीं आता है और मैं जीरो लिख के आऊंगा, और उसी पे किसी ने अपनी अंडरस्टैंडिंग से, अपनी इंस्टिंक्ट से कोई आंसर लिख दिया, तो अगर 3 4 नंबर भी मिल गए तो फाइनल रिजल्ट में आपको वो लिस्ट में अंदर कर सकते हैं। नंबर टू। नंबर थ्री ये है कि जब हम इतनी यूपीएससी की पढ़ाई कर लेते हैं तो एक गट फीलिंग आने लग जाती है कि अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका या तो कोई करंट इशू से सिग्निफिकेंस है, नहीं तो जो पीछे इसका अंडरलाइंग इशू है उससे रिलेटेड हमने डेफिनेटली कोई ना कोई की होगी। मान लीजिए कि एक किसी ऑथर के बारे में आ गया, इन स्कॉलर ने रिलीजन और सोसाइटी का रोल क्या बताया है, तो भले ही आपने उस ऑथर के बारे में ना पढ़ा हो, बट आपने इतने ऑथर्स के बारे में पढ़ रखा होगा रिलीजन और सोसाइटी को लेके कि आप एक डेफिनेटली एक आंसर लिख सकते हैं विच विल बी कंसिडर्ड अ गुड आंसर इन टर्म्स ऑफ द एग्जामिनेशन दैट यू गिव। That is a good point that open boundary ended या open ended questions हैं, स्टैंडर्ड जिसमें दोसा कभी भी और कहीं ना कहीं यू I think there is a lag in the हाँ अभी आ रही है जरा आवाज। हाँ अभी आ रही है। हाँ तो कहीं ना कहीं यूपीएससी भी ये देखना चाहता है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने इंस्टिंक्ट और अपनी जनरल नॉलेज से कैसे आंसर्स दे पा रहे हैं। जैसा मृदुल ने अभी बताया कि न्यूज़पेपर से कोट्स आप उठा सकते हैं, तो आपका काम हो गया, आपको प्रताप भानु मेहता जी की बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है अगर आपने उनके एक न्यूज़पेपर आर्टिकल से पूरे उनके थॉट प्रोसेस को समझ लिया। इससे एक तो आपका काम आसान हो गया, सेकेंडली
जो एग्जामिनर है उनको भी ये समझ में आता है कि ये कैंडिडेट जो है बहुत अवेयर है, न्यूज़पेपर पढ़ता है एंड बहुत डायनामिक है, एज कम्पेयर टू एन एस्पिरेंट जो शायद 40 साल पहले लिखी बुक का कोई एक एग्जाम्पल बता दे जो सबने पढ़ रखा होगा। तो मैं ये मानता हूँ कि एक एग्जामिनर भी ये सोचेगा कि वी शुड गिव मोर मार्क्स टू अ डायनामिक एंड अ वेल रेड एंड अ मच अवेयर एस्पिरेंट एज कम्पेयर टू जिसने शायद कहीं ये चीज रट ली हो। Exactly, you are absolutely right in that. Because everyone have to script their own story and our their own book and notes. And Mridul, would you like to add something to this? Mridul, you are mute on your end. Sir, I have difference in opinion what aspirants sometimes say that UPSC is unpredictable. Sir, I totally concurs with what Amol sir said. Sir, because sir, I feel especially in PSIR, there is nothing called as unpredictability. Sir, if an aspirant analyzed 15-20 years question very well, very well manner, and he writes again and again the PYQs, sir, he can definitely predict ki is saal agar role of caste aaya to next year role of religion aayega. Is saal agar plateau aaya to next year aristocrat aayega. मैकेवली आया तो कौटिल्य आएगा। सर आई हैव डन दिस ओनली एंड सर सेकंडली आई फील सर आई वुड लाइक टू गिव एन एग्जांपल ऑफ साइबर डोम। इन 2019 ए क्वेश्चन वाज आस्क्ड इन यूपीएससी सिविल सर्विस थर्ड GS3 मेंस कि व्हाट इज साइबर डोम। आई डोंट फील एनी सिंगल एस्पिरेंट वाज नोइंग व्हाट इज साइबर डोम। लेकिन मैंने जब सबने सीनियर से बात करी उन्होंने एग्जाम लिखा था तो उन्होंने बताया कि जो अमृत सर ने भी अभी वो सर ने भी अभी बोला कि साइबर डोम सर क्या होगा GS3 में पूछा हुआ है। तो साइबर डोम मीन समथिंग रिलेटेड टू साइबर सिक्योरिटी क्योंकि साइबर सिक्योरिटी GS3 में मेंशनड है। तो एस अमोल सर सेड कि यू डोंट नो व्हाट इज साइबर डोम बट यू कैन राइट व्हाट इज साइबर सिक्योरिटी एटलीस्ट यू कैन हाईलाइट साइबर सिक्योरिटी क्या होता है इशूज क्या है एंड साइबर डोम मस्ट बी सम इनिशिएटिव। तो यू कैन राइट सर एक्चुअली सर एग्जैक्ट उसका आंसर था साइबर डोम इज इनिशिएटिव बाय केरला गवर्नमेंट फॉर स्ट्रेंथनिंग साइबर सिक्योरिटी इन केरला स्टेट। बट सर यू कैन राइट इन दिस मैनर साइबर डोम इज अ गवर्नमेंट्स इनिशिएटिव टू स्ट्रेंथन द साइबर सिक्योरिटी इन द कंट्री टू डेटा प्राइवेसी का इशू है। सर यू कैन राइट द ओवरऑल ओवरव्यू ऑफ द परस्पेक्टिव ऑफ द साइबर सिक्योरिटी तो एटलीस्ट यू कैन गेट 10 out of 3 marks। तो सर एज अमोल सर सेट करेक्टली के यू कैन नॉट बी नोइंग 20 out of 20 क्वेश्चन बट सर इफ यू आर नोइंग 20 out of 17 क्वेश्चन देन यू कैन बेसिकली कंपेंसिएट द 17 क्वेश्चन इन द 3 क्वेश्चन। यू कैन राइट जनरल आंसर इन 3 क्वेश्चन एंड रेस्ट 17 क्वेश्चन यू कैन अटेंड वेरी वेरी वेल मैनर। या वेरी वेल सेड, बट हाँ कोशिश तो यही है कि कुछ भी नहीं छोड़ना चाहिए, भले ही चाहे 2-3 लाइनें भी लिख पाए। दैट वन मोर थिंग, दैट इट इज नॉट द इंफॉर्मेशन यू आर नोइंग, बट यूज ऑफ द सेम इंफॉर्मेशन दैट एवरी एस्पिरेंट ये तो माइट इन्फॉर्मेशन है यूज ऑफ दैट इंफॉर्मेशन इज मेकिंग वन ऑन द ईदर साइड ऑफ द स्टोरी। सो दिस इज वन थिंग, लाइक आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट इन लास्ट अनामिका मैम टू ऐड समथिंग टू द बुक सोर्सेज एज वेल एज द यूज ऑफ द इंफॉर्मेशन ऑफ द नोट्स that one aspirant is reading or studying. थैंक यू सर। लास्ट हमारी बात पेपर वन पार्ट बी पे हो रही थी एंड आई अग्री विद सर उदयभान सर की जो फैकल्टी है, आपने उनको कॉम्प्लीमेंट किया था कि फैकल्टी जो खुद एक ऑथर है वो डेफिनेटली एक अलग पर्सपेक्टिव से और अलग एक्सपीरियंस से कोई सोर्स क्यूरेट करते हैं। एंड अमोल जी ने भी ये बात बोली कि 40 ईयर्स पुरानी कोई बुक पढ़ के अगर कोई कोट कर रहा है कोई बात, तो एग्जामिनर उस पर्सन को ज़्यादा मार्क्स देंगे जिन्होंने कुछ लेटेस्ट या पढ़ा होगा या फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेजेस इंटरलिंकेजेस जिन जिन्होंने क्रिएट की होगी, क्रिएटिविटी दिखाई होगी अपने आंसर शीट्स पे। तो IGP के जो पेपर वन पार्ट बी है हमारा, इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, उसमें ये बुक है इंडियन पॉलिटी एस चांद पब्लिकेशन से। सर आपकी तो ये बुक जो है ये मुझे बहुत ही इम्प्रेसिव लगती है यहाँ पे, क्योंकि इसमें फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड लिंकेजेस, स्टोरी टेलिंग, जो आंसर राइटिंग के लिए एक टीचर का डायरेक्ट ऑर्गेनिक स्टूडेंट के माइंड में बिठाने की कोशिश होती है कि किस तरीके से यू नो स्टोरी टेलिंग की फॉर्मेट में आप अपनी आंसर राइटिंग कर सकते हैं। एंड हालांकि लक्ष्मीकांत बुक को भी मृदुल ने 2 बार कोट किया, मुझे ऐसा लगता है कि वो काफी टू द पॉइंट
अपने आप में एक अच्छा सोर्स है, बट एक एनालिटिकल पर्सपेक्टिव जो हमें यूपीएससी सीएससी के लिए डेवलप करना होता है उसके लिए ये बुक जो है वो काफी अच्छी बुक है। एंड मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जरूर एक बार इस बुक को इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस एस चांद पब्लिकेशन से नितिन शिवहरे सर की वो जरूर चेकआउट कर सकते हैं। एंड ये वाली जो बुक है ये काफी एडिशनल इंफॉर्मेशन के साथ साथ एक कोहेरेंट पॉइंट ऑफ व्यू एस्टेब्लिश करने की कोशिश करती है। थैंक यू मैम, बट आई विल स्टिल से टू द व्यूअर्स दैट डोंट बिलीव एनी वर्ड, सीइंग इज द बिलीविंग. मेनी ऑफ द पीपल हियर ऑल्सो माइट हैव एब्सोल्युटली नॉट सर, रेड फुल बुक. बीइंग अ टीचर आई हैव रिटन दिस, बट ओनली द व्यूअर और द पर्सन हु इज स्टडीइंग इट कैन टेल इट इन अ बेटर वे. दैट इज द ओनली एंड पॉइंट. दैट इज द पॉइंट ऑफ व्यू आई एम पुटिंग फॉरवर्ड सर। आई हैव गॉन थ्रू दिस बुक वेरी वेल। सो दिस इज या बट एज अ टीचर आई thought that let me fill the gap between the classroom and the examination hall. There is a big, big gap. But anyway, coming back to the PSIR, we have talked in length about the book sources and also that in the initial part of the video that why one should take PSIR optional, background one and non-background one both. Any of the point that can be added to whatever we have discussed so far. Any of the panelists, I will request they can come forward at their own and can act. Then we will be reaching to the conclusion session. Devan sir, would you like to add something to it? Something to the things that we have discussed? सब कुछ तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, एवरीथिंग। जी. हमें बस अलग अलग सेगमेंट पर अलग अलग एक डिस्कस करना चाहिए। हमने पॉलिटिकल थॉट की बात अलग, एक उस पर एक आधे घंटे कम से कम एक हमारा वीडियो होना चाहिए, या फिर हम थिंकर्स की बात करते हैं या इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम की बात करते हैं आईआर पर, तो उस पर एक अलग से हम लोग एक सेशन ऑर्गेनाइज कर लें उस टॉपिक को लेकर के, तो और ज्यादा हम लोग अफेक्टिव होकर के हमारा जो पर्पज है वह सॉल्व हो पाएगा. जो एक हम समरी के रूप में तो हम लोगों ने सब कुछ बता दिया कैसे करना है क्या करना है, लेकिन जो है सेगमेंट वाइज भी हमको थोड़ा सा इस पर डिस्कस करना चाहिए. इसी कोशिश में सर हम लोग आगे इस दिशा में बिल्कुल बढ़े हैं। एज अ टीचर आई हैव कम अक्रॉस मेनी ऑफ द स्टूडेंट, बट बहुत ही कम लोग जिनमें एकेडमिक स्पार्क होता है और अपने जो भी बातें पढ़ी हुई हैं सर्विस में भी रहते हुए कंट्रीब्यूट करते रहना चाहते हैं। तो उसमें मुझे मतलब डायमंड के रूप में ट्रेजर ट्रोव भी मिला है, गोल्ड के रूप में, मेडल के रूप में। नहीं, वो तो आपका पर्सनल एसेट है, उसे आप कभी भी यूज कर सकते हैं, चाहे मृदुल जी हो चाहे अनमोल जी हो. करना और कैपेबल होना, तो आई एम रियली वेरी इम्प्रेस। तो व्यूअर्स के लिए तो यही रिक्वेस्ट है कि हम किसी भी तरीके से हेल्प कर सकते हैं पर्सनल मेंटरिंग में, टेस्ट सीरीज में, किसी भी स्टेप पर, एंड इवन ऑप्शनल में शुरू में जो डिफिकल्टी आती है विल बी मोर देन हैप्पी टू हेल्प यू थ्रू दी ओपन मीडियम एंड थ्रू दी क्लोज मीडियम ऑल्सो। यू कैन कॉन्टेक्ट आवर सेटअप एंड इन दिस पैनल वी वुड लाइक टू कंक्लूड नाउ। एंड आई विल बी I'm thankful for each of the panelists part we have enlightened discussion, and we'll be meeting soon for some of the specific scholar and the talk for PSIR. Thank you so much for being with us, and Jai Hind from my side. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you, sir. Yes, thank you.